سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد इससे पहले आ, हम नमाज़ के जो हैं शराइ नमाज के फ़राइज़ वगैरह उनको सुन चुके हैं नमाज़ के वाजिबात जो हैं उनका भी सीखना बहुत ज़रूरी है बहुत अहम है नमाज दीन का स्तून है ये इस्लाम का पिलर है जिसके ऊपर इस्लाम की बिल्डिंग खड़ी है अगर ये पिलर कमज़ोर होगा तो इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हैं और हमारी नमाज जो है इसकी बरकतों से हम ना महरूम इसलिए रहते हैं कि इसके वाजिबात फ़राइज़ वग़ैरह की तरफ तवज्जो नहीं होती जिसकी वजह से हम सही तरीके से इसकी जो है आउटपुट इसके फ़वाद हासिल करने में नाकाम रहते हैं नमाज में तकरीबन तीस वाजिबात हैं उन वाजिबात को आज मैं अर्ज़ करता हूँ उम्मीद करता हूँ कि आप इसको तोज्जो से समात फरमाएँगे और इसको जेनशीन करने की भी कोशिश करेंगे इन शजल इसकी बरकतों से मालामाल होंगे नमाज के तीस वाजिबात में से नंबर एक पहला वाजिब ये है कि तकबीर तहरीमा में अकबर कहना वाजिब है तकबीर तहरीमा फ़र्ज है उस तकबीर तहरीमा में अकबर कहना वाजिब है अगर अल्लाह अकबर में कोई गलती होती है तो नमाज शुरू ही ना हुई तो इसका दुरुस्त करना ये ज़रूरी है अल्लाकबर तो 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 अकबर नंबर दो फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी तमाम नमाज़ों की हर रकात में अहमशरीफ़ पढ़ना सूरत मिलाना या कुरान पाक की एक बड़ी आयत जो छोटी तीन आयतों के बराबर हो या छोटी तीन आयतें पढ़ना ये वाजिब है अब फर्ज़ों की जो तीसरी और चौथी रकत होती है ना उसमें फातिहा पढ़नी वाजिब नहीं है उसमें जो है सुन्नत मस्तहबा है तो लेकिन बाकिया जो जितनी भी नमाजें यहाँ पढ़ेंगे फ़र्जों की तीसरी चौथी रकत के अलावा उन तमाम नमाज़ों की हर रकात में शुरू फातिहा पढ़नी वाजिब ही होगी और साथ में सूरत मिलाना भी यतीन आयतें यतीन आएते। जितनी कोई आयत जो इतनी बड़ी हो तीन आयतों के जैसे कुर्सी तो वगैरह वो अगर एक आयत पढ़ ली तो नमाज का वाजिब अदा हो गया नंबर तीन शरीफ का सूरत से पहले पढ़ना वाजिब है तो अगर किसी अलहम शरीफ बाद में पहले कुछ दूसरी सूरत पढ़ ली तो वाजिब का तारक हुआ सईदा साहब अगर गलती से हुआ है, तो सईद साहब करने से नमाज जो है मुकम्मल हो जाएगी और अगर सैदा साहब भी नहीं किया तो नमाज़ लौटाना दोबारा पढ़ना वाजिब होगी ज़रूरी होगी नंबर चार अम शरीफ और सूरत के दरमियान आमीन और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अलावा कुछ ना पढ़ना ये भी वाजिब है अगर बौझ में आगे कोई जी तो आमीन के बाद आउदबिल्मिन शैतरम पढ़ लिया तो अब उसने वाजिब का तरक किया है जानबूझ कर किया तो नमाज जो है उसकी ख़त्म फासिल हो गई और अगर ग़लती से हुआ तो नमाज़ सीधा साफ़ करने से दुरुस्त हो जाएगी नंबर पाँच किरात के फ़ौर बाद रुकू करना ये भी वाजिब है मकूल फ़जा अकबर और अगर कोई बंदा फ़जाल मकूल अल्ला अकबर इतनी देर वक़ा करने के बाद रुकू में गया है तो उसने उसके ऊपर सईद सा वाजिब हो गया ग़लती से हुआ है तो सैद साजिब है जानबूझकर ऐसा किया तो अहनाफ़ के नज़दीक उसकी नमाज जो है उसने जानबूझकर ऐसा किया तो नमाज लौटाना दोबारा पढ़ना उसके लिए ज़रूरी होगा नंबर छः एक सजदे के बाद भीतरतीब दूसरा सजदा करना ये भी वाजिब है और नंबर सात अरकान अरकानदिल अरकान यानी रुकू सुजूद कॉमा जलसा वगैरह में कम अज़ कम एक बार अल्लाह कहने की मकदार ठहरना ये वाजिब है इसको तादिल अरकान कहते हैं नंबर आठ कौमा यानी रुकू से सीधा खड़ा होना इसको कॉमा कहते हैं बाद लोग कमर सीधी नहीं करते इस तरह उनका वाजिब छूट जाता है जितनी भी जल्दी हो कमर सीधी करना ये ज़रूरी है वाजिब है नंबर नौ जलसा अच्छा जलसा कहते हैं यानी दो सजिदों के दरमियान सीधा बैठना अब बाद लोग जल्दबाजी की वजह से बराबर सीधा बैठने से पहले ही दूसरे सजरे में चले जाते हैं इस तरह इनका वाजिब तर्क हो जाता है चाहे कितनी ही जल्दी हो सीधा बैठना लाजमी है वरना मकरूह तहरीमी नमाज वाजिब इयादा होगी नंबर दस कादाउला वाजिब है अगरचे नमाज नफल हो लेकिन ये सुन लीजिए दरअसल नफल नमाज का हर कादा कादा खीरा होता है और फ़र्ज़ होता है अगर कादा ना किया और भूल कर खड़ा हो गया तो जब तक इस रकात का सजदा ना कर ले लौट आए और सजदा साहब करे और अगर नफल की तीसरी रकात का सजदा कर लिया तो चार पूरी करके सैदा साहब करे सदा साहब इसलिए वाजिब हुआ कि अगरचे नफल नमाज में हर दो रकात के बाद कादा फ़र्ज है मगर तीसरी या चौथी रकात का सजदा करने के बाद कादा उला फ़र्ज की बजाय वाजिब हो गया नंबर ग्यारह फ़र्ज वितर और सुनत मददा में तशाह यानी अतियात के बाद कुछ ना बढ़ाना ये भी वाजिब है नंबर बारह दोनों कादों में तशाह मुकम्मल पढ़ना एक लफ्ज़ भी छूटा तो वाजिब तर्क हो जाएगा और सजदा साहब वाजिब होगा مثلا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد ان لا اله الا الله وأشهد ان محمدا عبده ورسوله इसमें एक लफ्ज़ भी अगर रह गया तो सदसा वाजिब होगा गलती से हुआ तो सदसा वाजब होगा जान बूझ के छोड़ेंगे तो नमाज लौटाना वाजिब होगी नमाज नहीं होगी नंबर तेरह फ़र्ज वितर और सुनत मददा के कादा में तशाहुद के बाद अगर बेख्याली में अला मुहम्मद या सीदिना कह लिया तो सजदा साहब वाजिब हो गया और अगर जान बूझ कर कहा तो नमाज लौटाना वाजिब है नंबर चौदह दोनों तरफ सलाम फेरते वक्त लफ्ज़ असलाम दोनों बार वाजिब है हाँ लफ्ज़ अलैकुम वाजिब नहीं बल्कि सुन्नत का है नंबर पंद्रह वितर में तकबीर कनूत कहना वाजिब है हर जगह पे एक तो तकबीर तहरीमा में अल्ला अकबर कहना वाजिब है इसी तरह तकबीर कनूत में भी अल्लाह अकबर कहना ये वाजिब है और नंबर अठारह ईद नंबर सोलह वितर में दुआ कनूत पढ़ना यह भी वाजिब है और नंबर सत्रह ईदैन की छः तकबीरें ये इन जो ईद की छः जाय तकबीरें जिनको हम कहते हैं ना ये भी वाजिब हैं और ईदैन की दूसरी रकत की तकबीर रुकू इस तकबीर रुकू के लिए लफ्ज़ अकबर होना ये भी वाजिब है और नंबर उन्नीस जाहरी नमाज मसलन मगरिब इशा की पहली और दूसरी और फ़जर जमुआ ईदन तरावीह, रमदान शरीफ के वितर की हर रकात में इमाम को जहर यानी इतनी बुलंद आवाज़ के कम अज़ कम तीन आदमी सुन सकें किरात करना वाजिब है तो जहरी नमाज जो हैं उनमें किरात करना वाजिब है जहरी नमाज़ों की तफसील जो है मगरबिशा की है मगरबिशा की पहली और दूसरी रकत और फजर ईद तरावी रमाना शिव के भीतर के हर रकत में इमाम को जहर यानी इतनी बुलंद आवाज़ से कि कम अज़ कम तीन आदमी सुन लें किरात करना वाजिब है नंबर बीस गैर जहरी नमाज मसला जोहर है असर है इनमें आहिस्ा किरात करना वाजिब है नंबर इक्कीस हर फर्ज और वाजिब का उसकी जगह होना वाजिब है नंबर बाईस रुकू हर अकद में एक ही बार करना ये वाजिब है रुकू फर्ज है ना? लेकिन एक बार ही करना वाजिब है नंबर तेईस सजदा हर रकात में दो ही बार करना वाजिब है सजदा फ़र्ज़ है लेकिन दो बार करना वाजिब है और नंबर डबल बारह चौबीस दूसरी रकात से पहले कादा ना करना ये भी वाजिब है अगर कर लिया याद आने पे खड़े हो जाए और बाद में सजदा साफ करना पड़ेगा और नंबर छब्बीस आयत सजदा पढ़ी तो सजदा तिलावत करना वाजिब है नंबर सत्ताईस सजदा साहब वाजिब हुआ तो सजदा साहब करना वाजिब है अगर सजदा साहब वाजिब हुआ सजदा साहब नहीं किया तो नमाज लुटानी पड़ेगी दोबारा पढ़नी पड़ेगी नंबर अट्ठाईस दो फर्ज़ या दो वाजिब या फर्ज वाजिब के दरमियान तीन तस्बी की कदर यानी तीन बार सुबहानल्लाह कहने की मकदार वक्फा ना होना ये भी वाजिब है हो गया तो सही दशा वाजिब हो जाएगा गलती से हुआ तो जानबूझ कर किया तो नमाज उठानी पड़ेगी फिर दोबारा इमाम नंबर उनतीस है इमाम जब किराद करे ख्वा बुलंद आवाज़ से हो या आहिस्ा आवाज़ से मुक्ति का चुप रहना वाजिब है व इदा कुरअलक़्रु फमलहू आंसत लालम तरहन ईसाइत मबारक के तहत और सरकार ने फ़रमाया इनमा जुलामामब ही फ़ इदा कब्बर फब्बरु व इईदा क़रा अफ आंसद फ़रमाया जब इमाम किरात करे तो तुम चुप रहो है फरमा इमाम बनाया इसलिए जाता है इसकी इतबा की जाए जब इमाम तकबीर कहे तुम तकबीर कहो और जब इमाम किरात करे, करे तो तुम चुप रहो तो यहाँ चुप रहना वाजिब है नंबर तीस किरात के सिवा तमाम वाजिबात में इमाम की पैरवी करना वाजिब है किरात इमाम के पीछे नहीं की जाएगी इसके अलावा इमाम अल्लाह अकबर कहेगा तो उसके पीछे हम भी अल्लाह अकबर कहते हुए तकबीर तहरीमा कहेंगे रुकू में जाएंगे सजदे में जाएंगे, उसके पीछे पीछे ही चलेंगे उसकी पैरवी करना इमाम की ये वाजिब है अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ जो वाजिबात हमने समात फरमाए हैं अल्लाह पाक इनको याद रखने की अता फ़रमाएं और इसके सदक़े हमारी बेहिसाब मत फरमाए हमारी दिमाग़ में जो कमी बेशी उसको दूर फरमाए आमीन भिजान् नबी सल्लल्लाहु अलैहि